बस, सांस लो, सांस पूरा अंदर लो पेट में, छोड़ो, बस एक बार और, बस। मोड़ के लाओ, मोड़ के लाओ, लाओ लाओ लाओ, स्ट्रेट करो, वापस लंबा करो, मोड़ के लाओ, स्ट्रेट, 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 है मोड़ के लाओ, स्ट्रेट। दोनों पैर मोड़ो, दोनों पैर मोड़ लो, सांस लो, सांस पूरा अंदर लो पेट में, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, ये इधर टाइट है, सांस लो, उल्टा लेट जाओ, थोड़ा सा नीचे आइए, और नीचे, और नीचे, बस, सांस लो, छोड़िए, ये दर्द है, ये अठ है ना, ये घुटना सीधा रखो, घुटना सीधा रखो, एक घुटना सीधा रखो, छोड़ो छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, छोड़ो, बस एक बार और, बस, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, बस सीधा लेट जाओ, बिल्कुल ढीला छोड़ दो, गर्दन ढीली छोड़ो बिल्कुल, सांस लो, छोड़ दो, बिल्कुल लूज छोड़ो, बस बस बस, टाइट नहीं करना, टाइट नहीं करना, सांस लो, छोड़ो, बिल्कुल लूज लूज, छोड़ो छोड़ो, बस, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, बिल्कुल ढीला छोड़ो, रेणु पैर होल्ड करना, पैर होल्ड करो, सांस लो, छोड़ो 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 छोड़ो, बस, बिल्कुल लूज कर दो पैर, ढीला छोड़ दो, सांस लो, छोड़ो, ढीला छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, घुटनों में दर्द, थोड़ा सा नीचे आओ, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, बस, गर्दन के पीछे हाथ लाओ, ढीला छोड़ो, सांस लाओ, छोड़ो, बिल्कुल ढीला छोड़ो, छोड़ो, बस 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 बस, बस, सांस लो, छोड़ो, गर्दन के पीछे हाथ लाओ, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, बिल्कुल लूज छोड़ दो, लूज लूज लूज, उधर और घूमो, और घूमो, और घूमो, और घूमो, दर्द यही है, सांस लो, छोड़ो, लॉक, गर्दन उस तरफ घुमा के लेके आइए, ढीला छोड़ दीजिए, बिल्कुल ढीला छोड़, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, गर्दन इधर घुमाइए, इधर इस तरफ, सांस लीजिए,
छोड़ दीजिए, रिलैक्स, सांस लीजिए, छोड़िए। ये वाला हाथ दो, ढीला छोड़ दो, सांस लो, छोड़ो, बस। ये हाथ यहां लेके आओ, ढीला छोड़ो, बस। इसको यहां रखो, एक बार यहां रखो, ढीला छोड़ो। इसको पीछे लेके आओ, पीछे लाओ, कोनी को, कोनी पीछे लाओ। हाँ, समझ आया? यहां इसको लगाओ, रुको, कोनी पीछे लेके आओ, पीछे लाओ, पीछे लाओ, एक बार और लाओ। खड़े हो, एक बार मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करिए, कोनी नीचे ले जाइए, सांस लीजिए, छोड़िए। अब चलिए, थोड़ा सा चल के देखिए कैसा लग रहा है।